फेशियल टिक चेहरे की मांसपेशियों में अनैच्छिक संकुचन है जिस पर आमतौर पर इंसान का कंट्रोल नहीं रहता है, जैसे छींके आना, आंखों का फड़कना। फेशियल टिक्स के लिए आज हम आपके लिए बहुत ही अच्छा एक्यूप्रेशर पॉइंट लेकर आए हैं। पॉइंट की लोकेशन आपके हाथ में इंडेक्स फिंगर में सेकंड जॉइंट के कॉर्नर पे आएगी एट U5। आपको पहले प्रोब से पॉइंट को सर्च करना है, एक्टिव करना है। उसके बाद आप इस पर पीला व्योर लगाकर ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ये आपके पॉइंट की लोकेशन होगी। आप इस पॉइंट को दोनों हाथों में यूज़ कर सकते हैं।